अस्सलामुअलैकुम सही क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? आज सही इकवा रोज़ा है। मुल्तान दे विच फुल गर्मी है ना, बाहर बंदा नहीं निकलता पे, इतना गरमैश है ना हद होंदे। इकवें रोज़े दे विच फुल गरमैश, फुल तापश, फुल ही होए। देखो मैं तुहानू सूरत हाल दिख लेना ते कोई बंदा ज़ाहिर कह नहीं, बिल्कुल गरमैश दे इठे वे कल ही टाइम कोई हो ही पिया, अज कोई कह नहीं दे पे आज फुल ही फुल तापश है दे, कोई समझ नहीं आती भाई अज फुल गरमैश है भी। सही ठीक हो? तबीयत ठीक है? अज सही मुल्तान फुल गरमैश है, फुल बटा फुल समझ कम बाहर है, समझ कम बाहर फुल गर्मी है। ते अज आवाम कशा कहनी यकी आवाम सुती पी है, ताकू हाथ सूरत दिखाया मैं भी। ते दूजी गाल बाहर बंदा खड़ नहीं सकता, ही खातर मेरे खड़ा नहीं रह गया, मैं नहीं देर दिखार सकिया। ते सऊदी चू मैसेज आया पिया यो सऊदी तू दुबई तू मैं सही सऊदी वाले का दुबई वाले का शुक्रगुजार हाँ, बार बार तुझा मेहरबानियां शुक्रिया अदा करना तुझा। ठीक है तुझा मेरी वीडियो दे दे मेरे को लाइक करना वे, मैं शुक्रिया अदा करना तुझा। ठीक है ना? खुदा हाफिज़।